Hello, my dear kids. Welcome back. I am Vandana and we are learning English grammar by Brain Root series. Here is a book, Grammar Glitter Odyssey, and this is book 2. Today we will learn a new chapter, which is chapter number 14, and the name of the chapter is Verbs. So let's learn verbs. So the words that tell us what a noun or pronoun is doing is called a verb. ऐसे वर्ड्स जो ये बताते हैं कि नाउन और प्रोनाउन क्या कर रहे हैं, ऐसे वर्ड्स को हम वर्ब्स कहते हैं. एग्जाम्पल, जंप. नाउन क्या कर रहा है? बॉय क्या कर रहा है? जंप. बॉय ने अगेन क्या किया? किक. अगेन द बॉय इज रनिंग, सो ही इज रन. सो दीज रन, किक एंड जंप. These words are verbs ya fir doing words. The sounds of animals. The sounds that animal make are also verbs. Animal jo bhi sound nikalte hain unhe bhi hum verbs kehte hain. The sound of certain animals are given here. Verbs are also known as action words or doing words. Verb ko hum pehle action word ya doing word ke naam se jante the, ab hum ise verb ke naam se padhenge. So some animals sounds are given in the next page. Animal sounds, animal and their sounds are given. An elephant, elephant ka sound kya hota hai? Trumpets. A sheep, sheep ki kaisi awaaz hoti hai? Bleat. Crow, cows. Frog, croaks. Lion, roars. Bear, growls. Bird, chirps. Duck, quacks. Cow, moos. Owl, hoots. Donkey, brays. Cat, mews. Cock, crows. Monkey, chatters. Horse, neighs. Dog, barks. Hen, clucks. And snake, hisses. So these are the sound of the animals. Learn them. Now let's do this exercise. Underline the verbs in the following sentences. तो हमें क्या करना है? Doing words को या action words को underline करना है. So first sentence is mother cuts cucumber and tomatoes. Mother ने क्या किया? Cucumber और tomatoes को cut किया. So cut करना क्या है? एक काम है. So let's underline it. We made soup for you. तो हमने क्या बनाया? Soup बनाया. We took 2 bottles of juice. तो यहाँ पे took क्या आएगा? Action word. Rohan puts butter on the slices. Here you can see. तो रोहन क्या कर रहा है? Put कर रहा है, means लगा रहा है butter को. I added salt and pepper. तो मैंने क्या किया? Add किया है salt और pepper को. Sixth one, mother packed the sandwiches in boxes. तो मम्मी ने क्या किया? Pack कर दिया है. तो मम्मी ने pack करने का काम किया है. So children, these are the verbs or action words or doing words. Next, B exercise. Write the verbs or action words which these people or thing do. Take help from the word box. तो word box में पहला word देखिए क्या लिखा है? Stitches. Next है sails. Next है sing. Bakes. Play. And cry. So these are the action words. So चलिए देखते हैं. Oh, यहाँ तो बहुत छोटे छोटे दो babies हैं और वो क्या कर रहे हैं? Yes, they are crying. वो रो रहे हैं. तो जल्दी से लिख देते हैं, बेबीज क्राई. नेक्स्ट
बेकर, इसके हाथ में कुछ है तो इसने क्या किया है, बेक, तो बेकर बेक्स. शिप, शिप क्या करती है, सेल, सो शिप सेल्स. चिल्ड्रन, चिल्ड्रन क्या कर रहे हैं, प्ले. ओके नेक्स्ट, टेलर क्या कर रहा है, स्टिच कर रहा है, स्टिचेस. सिंगर सिंग्स. सो हमने क्या किया, सारे एक्शन वर्ड्स यहां पे लिख दिए. नाउ द आईएनजी फॉर्म, एक्शन वर्ड्स हमने पढ़ लिया, अब आईएनजी फॉर्म क्या होता है, इन एक्शन वर्ड्स में आईएनजी को ऐड कर देना, इसे को ही तो कहते हैं आईएनजी फॉर्म. सो व्हेन अ वर्क और एक्शन इज गोइंग ऑन वी यूज आईएनजी फॉर्म, जब कोई काम चल रहा है तो उसमें हम आईएनजी को ऐड कर देते हैं. जैसे मैं अभी पढ़ा रही हूँ, आप अभी सुन रहे हैं, पंखा अभी चल रहा है. सो जब भी काम अभी कंटिन्यू है, काम चल रहा है, तब हम आईएनजी को ऐड कर देते हैं, किस में, वर्ब में. तो एग्जांपल है वर्क प्लस आईएनजी जो बन जाएगा वर्किंग, काम हो रहा है. टॉक प्लस आईएनजी, टॉकिंग बातें हो रही हैं. कम प्लस आईएनजी, कमिंग आ रहा है. विजिट प्लस आईएनजी, विजिटिंग. राइट प्लस आईएनजी, राइटिंग. प्ले प्लस आईएनजी, प्लेइंग. एंड स्विम प्लस आईएनजी, स्विमिंग. इफ अ वर्ब एंड्स इन अ वॉवल, अगर कोई भी वर्ब वॉवल में खत्म हो रहा है प्लस कॉन्सोनेंट में खत्म हो रहा है, डबल द कॉन्सोनेंट एंड एड आईएनजी. तो यहाँ पे क्या है, वॉवल और कॉन्सोनेंट दोनों ही लास्ट वर्ड्स है, तो हमें क्या करना है, आईएनजी को ऐड करना है और जो कॉन्सोनेंट है उसे डबल कर देना है. जैसे बैग बन जाएगा बैगिंग, तो ई और जी, ई जो है हमारा वॉवल है और जी कॉन्सोनेंट है. चैट बन जाएगा चैटिंग. नाउ लेट्स डू दिस एक्सरसाइज. सो चिल्ड्रन आई विल डू फ्यू, रेस्ट यू डू योर सेल्फ. यू हैव टू ऐड ing to the following verbs to change their forms. You may have to do some other changes too. कहीं पे double भी करना हो सकता है. So drive बन गया driving. अब क्योंकि यहाँ पे e है तो e को हम हटा देते हैं, तो बन गया driving. driving. Hit बन गया hitting. Double t हो जाएगा, क्यों, क्योंकि i और t आ रहे हैं. Fly बन गया flying. Bite बन गया biting. E हटा दिया. Clap बन गया clapping. Double P क्योंकि AP आ रहा है. Trot बन गया trotting. Double T क्योंकि OT आ रहा है. स्टिच बन गया स्टिचिंग. एंड जंप बन गया जंपिंग. सो चिल्ड्रन व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू डू 9 and 10. टू क्वेश्चंस आर देयर, दीज टू यू हैव टू डू योरसेल्फ. Now, so now you know that in some words e is removed. आपको पता चल गया कि कुछ words में से e हटाना है, जैसे drive में से हटाया हमने और यहाँ bite में से हटाया. And in some words you double the words, कुछ words में से आपने double कर दिया, जैसे यहाँ पे double किया है, यहाँ पे double किया है, यहाँ पे double किया है. And then add ing. तो हमें ये दोनों चीज़ें पता चल गई हैं. इनको हटाने के बाद या ऐसा करने के बाद ही हमें आईएनजी ऐड करना है. नेक्स्ट, मैच द वर्ब्स विद देयर एक्शंस. वर्ब्स को उनके एक्शंस के साथ मैच करना है. पहला बच्चा क्या कर रहा है, कुछ ड्रॉ कर रहा है. दूसरा बच्चा रो रहा है और जो तीसरा बच्चा है सिंग कर रहा है. तो जल्दी से बताइए कहाँ लिखा है क्राइंग,
C-R-Y-I-N-G, crying. Crying means रोना. कौन रो रहा है? Match कर दीजिए जल्दी से. Next is singing. कौन sing कर रहा है? Match करिए. And the last one is writing. कौन लिख रहा है? जल्दी से match कर दीजिए. So with this children, we have completed the chapter. I hope it's clear to you. And I'll be meeting you soon with a new video. Till then, stay tuned and thanks for watching.